दोस्तों, हाथी जमीन पर रहने वाले सबसे बड़े जानवरों में से एक है। साथ ही सबसे शांत जीव माना जाता है। आज तक का दर्ज किया गया सबसे विशाल हाथी सन 1955 ईस्वी अंगोला में मारा गया था। हाथी का वजन लगभग 10,900 किलो था। दोस्तों, यह तो रही आज के समय के हाथियों की बात, लेकिन आज से लगभग 20 मिलियन साल पहले जंगलों में हाथियों की एक ऐसी प्रजाति पाई जाती थी जिसे देखकर किसी के भी होश उड़ जाए, क्योंकि आज के समय के हाथियों से काफी अलग दिखाई देते थे। दोस्तों, हाथियों की इस प्रजाति को प्लेटिनो बेल्डॉन कहा जाता था। इन हाथियों की सूंड के नीचे एक लंबा सा जबड़ा हुआ करता था, जो कि इनके सूंड से ही जुड़ा हुआ करता था, जिस पर नीचे की तरफ से बड़े और लंबे दांत हुआ करते थे। इस हाथी की प्रजाति के बारे में सबसे पहले 1920 ईस्वी में डिस्क्राइब किया गया था, जो कि अपने नीचे के जबड़ों को जमीन से खाने की चीजें निकालने के लिए इस्तेमाल किया करते थे। दोस्तों, हाथियों की प्रजाति ज्यादातर एशिया, अफ्रीका और नॉर्थ अमेरिका के जंगलों में रहते थे। ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले।